जय भारत माता, जय बाबा केदार। जय बाबा केदार। हम अपने सरकार से, अपने मोदी जी से ये विनती सुना रहा हूँ। हम लोग तो आ गए 80-85 साल के, पैदल मार्ग चल रहे हैं, पर आगे भविष्य बढ़ने के लिए अपना कर 500-700 रुपया लगा लो बूढ़ों के लिए, और 10-15 जोड़ी खच्चर की रोडू बेज। मेरा भाई साहब जी दंडवत प्रणाम, बहुत बहुत आभार है हमारा राजा का, अपना प्रभु का, आगे के लिए लगा देना भविष्य पाने के लिए। जय भारत, जय बाबा कबीर। जय बाबा।